नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों आज हम बात करेंगे खर्राटे की। दोस्तों बड़ी भयंकर समस्या होती कुछ लोगों में, पूरी रात उनके खर्राटे चलते रहते हैं। आज हम इसी की बात करेंगे और बताएंगे आपको किस तरीके से आप देसी घरेलू चीज़ों का इस्तेमाल करके खर्राटों की समस्या से निजात पा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले जो मित्र आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं उन सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, दोस्तों आप यहाँ पर एक लाल बटन देख रहे हैं, इसको दबाकर हमारी सदस्यता जरूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें और हमारे वीडियो रोज देख पाएँ। तो दोस्तों हम बात कर रहे थे खर्राटे। खर्राटे के लिए दोस्तों कुछ उपाय मैं आपको बताता हूँ जो कि रामबाण हैं और आप इनको शुरू करेंगे तो तत्काल आपको इनसे फायदा होगा। सबसे पहले हम बात करेंगे शहद की। शहद सभी जानते हैं, सभी घरों में उपलब्ध रहता है। दोस्तों शहद रात को गुनगुने पानी में यदि आप मिलाकर 1 चम्मच लगभग लेते हैं तो इससे बहुत जल्दी खर्राटों में फायदा होता है और इफेक्टिव चीज है, आपको 100% काम करके देगी, मतलब फायदा करेगी खर्राटों में। दोस्तों इसके बाद हम बात करते हैं इलायची पाउडर। इलायची भी ले सकते हैं, इलायची पाउडर भी ले सकते हैं। इलायची पाउडर को आपको उपयोग करना है खर्राटों के लिए। इसको भी गुनगुने पानी में थोड़ा सा इलायची पाउडर आपको डालकर पीना है, शहद की तरह पीना है सेम इसको भी। ये भी आपको फायदा करेगा, खर्राटों के लिए बहुत अच्छा नुस्खा है। एक चीज और बताना चाहूंगा, खर्राटे में जैसे एक ऑयल आता है टी ट्री ऑयल, ये आप तब भी उपयोग कर सकते हैं जब जुकाम वगैरह की वजह से बच्चों की नाक बंद हो जाती है या बड़ों की भी नाक बंद हो जाती, तब भी हम इसका उपयोग कर सकते हैं। जनरली खर्राटे जो है वो नाक बंद होने की वजह से या नाक में किसी रुकावट से ही आते हैं। तो दोस्तों इस स्थिति में यदि नाक की समस्या की वजह से आपको खर्राटे आ रहे हैं तो टी ट्री ऑयल का इस्तेमाल बहुत फायदेमंद है। इसको आप कुछ बूंद पानी में डालकर इसकी भाप ले सकते हैं। इसकी आप भाप लेते हैं तो खुल के आपकी जो नाक में जो भी समस्या है वो सब खत्म हो जाती है और नाक से पास होने लगती है हवा बराबर। तो दोस्तों इसका भी उपयोग कर सकते हैं खर्राटों से निजात पाने के लिए, ये भी एक अच्छी चीज है। इसके बाद दोस्तों एक बहुत ही आम तरीका मैं आपको बताता हूँ, घी। आप सभी जानते हैं हर घर में उपयोग होता है घी, हजारों वर्षों से हम इसका उपयोग कर रहे हैं। ये खर्राटों के लिए सबसे आसान और रामबाण नुस्खा है। तो दोस्तों घी को आपको हल्का सा गुनगुना कर लेना है और इसे ड्रॉपर वगैरह कैसे भी किसी भी तरीके से नाक में 1 या 2 बूंद डाल देना है। ऐसा रोज यदि आप करते हैं तो आपके खर्राटे जड़ से खत्म हो जाएंगे। इसके सिवा दोस्तों जैतून का तेल जानते होंगे आप, जैतून के तेल में भी कुछ ऐसे तत्व रहते हैं जो खर्राटे की समस्या को खत्म करते हैं। तो जैतून के तेल को रात को सोने से पहले 1 चम्मच आपको इसको खाना है, सिंपली चम्मच में लेकर इसको पी लेना है, बस इतना ही करना है, ये आपको राहत देगा। एक चीज और है दोस्तों, पुदीना। पुदीना भी इसमें इस मर्ज में लाजवाब चीज है। पुदीने का यदि आप इस्तेमाल करते हैं तो ये भी बहुत बेहतरीन है खर्राटों के लिए। सोने से पहले आपको पानी में पुदीने के तेल को लेना है और तेल की कुछ बूंदें डालकर गरारे करना है। आप यदि ऐसा करेंगे ना तो पूरा मुंह से जो कफ वगैरह है वो भी आपका सुबह आपको निकला मिलेगा। खर्राटे की तो समस्या होगी खत्म। इसके अलावा नाक के आसपास जो जगह होती है वहां पर आप इसको लगा भी सकते हैं। ऐसा करने से इसमें छिद्रों में सूजन होती है, नाक के छिद्रों में, वो सब कम हो जाती है, खत्म होने लगती है, सांस लेने में आसानी होने लगती है। इसको आप यदि नाक के आजू बाजू लगाकर सोते हैं तो भी आपको ये बहुत फायदा करता है और गरारे करने से किसी भी टाइप का इन्फेक्शन जो होता है उसको भी खत्म कर देता है, कफ वगैरह भी साफ कर देता है। तो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो खर्राटों के लिए। जिसको भी इस टाइप की समस्याएं ये प्रयोग करके देखें, डेफिनेटली पुराने नुस्खे हैं, रामबाण नुस्खे हैं, धीरे धीरे असर करेंगे और आपको खर्राटों से मुक्त कर देंगे। तो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो। अच्छा लगा हो तो लाइक करें, ना लगा हो तो डिसलाइक करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद।